الأمير نوما شنگلا پی کے 24 نور اللہ خان یوسفزے پا مشرے کے قابلی پا شکل یوریلی جوڑا شوا نور اللہ خان یوسفزے پلی قابلی تا درس پر گو چی در نظم خیالو ساتے چی زمان دا قابلی پا وجہ ٹرپک جام نشی اور نور صدا سی تکالیب زمان پا وجہ چا تمیلاو نشی یاد دیوی چی بجت درہ بائی پاس کی دا امیر پاکستان جمعت اسلامی سیب الحق سیب جلسہ دا ٹیکس او دا نور حکومتنو پارٹیانو ناروا سلوک او دا غوی دا غلط نظام خلاف دا دا جلسی پا مقا نور اللہ خان یوسفزے دا خپل ارتی پی کے چبیس پونزے سراج الحق سے تکار کرے پدی مقاد سراج الحق سے بوئینا منتنلے پکار دا سے بے غیرت خلق حکومت منتنلے پکار دا سے بیمان خلق حکومت چدا وطن دے پالی شکولے نبکین پا گورنر ہاؤس کے چدا وطن دے پالی شکولے نبکین پا سکٹریت او دا وزیر اعلی پا کور کے دول حکومت دا وقت دے یو سیکرٹریٹ پورے محدود شوے دے دما رونو ز دے پاکستان دا پی ڈی ایم دا حکومت دم خبر تپوس کوم کہ دوی کمے وعدے کرے وے پدی پنزلس میاشتو کے یو وعدے پورا نکڑا تولے دروغ ویلیو تولے قوم تا دو کور کرا اس چپ 12 اگست باندے دائی سمیان ختمی شی دوی با کم کار کردے کی قوم تا اوڑی دا بد امنی دا بے روزگاری دا غریبی او دا فقیری دا تباہی او دا بربادی ہم دا غلی اوڑی کات دا دے او پاقی حکومت سردے زخویم شہباز شریف صاحب اگر ضمیر زندہ ہے تو 12 اگست تک آپ پہ انتظار نہ کرے پوری ملک میں آگ لگی ہے خیبر پختونخوا جل رہا ہے بلوچستان جل رہا ہے مساجد محفوظ نہیں ہے بازار محفوظ نہیں ہے جلسے محفوظ نہیں ہے مدارس محفوظ نہیں ہے اور آپ وزیر اعظم ہے آپ کو نہیں ہونا چاہیے ایک دن کے لیے مزید وزیر اعظم رہنا خانوں کو ملی مایوسی ہے عورت تحفظ کی متلاشی ہے رشوت سود چوری ہم تو اس اسلامی پاکستان کی بات کرتے ہیں جس کا وعدہ قائد اعظم محمد علی جناح نے کیا تھا کہ یہاں افراد اور خاندانوں کی حکومت نہیں ہوگی اللہ اور رسول کی حکومت ہوگی یہاں عدل اور انصاف ہوگا یہاں لوگوں کی حفاظت ہوگی یہاں اقلیتوں کی حفاظت ہوگی یہاں خواتین کے حقوق ہوں گے لیکن 75 سالوں سے ان سیاسی دہشت گردوں نے ان معاشی دہشت گردوں نے ان مسلح دہشت گردوں نے اس ملک کو یرغمال بنایا اس ملک کو دو ٹکڑے بھی کیا اس ملک کو رنگ اور نسل کی بنیاد پر تقسیم کیا اس ملک کو پنجابی سندھی بلوچی اور پشتونوں کی بنیاد پر تقسیم کیا اس ملک کو امن نصیب نہیں ہوا اس ملک کو چین نصیب نہیں ہوا اس ملک کے نوجوان کو صلاحیت کے باوجود بھی روزگار نہیں مل رہا ہے اور روزگار تو بات کی بات ہے سب سے پہلا کام تو اپنے ملک میں ایک پرامن زندگی ہے ان حکمرانوں نے عوام سے امن چین لیا ہے غربت کا تحفہ مہنگائی کا تحفہ بے روزگاری کا تحفہ بدامنی کا تحفہ بے حیائی کا تحفہ بے غیرتی یہ ان کا ایجنڈا ہے جس پر 15 مہینوں سے یہ حکومت کام کر رہی ہے آج میں ملاکنڈ ڈویژن آیا ہوں ملاکنڈ ڈویژن جس میں
चित्राल भी है, शांगला भी है, स्वाद भी है, बुनेर भी है, मलाकन, धीरपाइन, भाला और बाजौड़ भी है। ये वो इलाका है जिन्होंने हमेशा पाकिस्तान के लिए कुर्बानियां दी है। ये वो इलाका है जहां चर्चिल को शिकस्त का सामना करना पड़ा है। ये वो इलाका है जिसके बड़ों ने कश्मीर में जाकर हजारों की तादाद में शहादतें दी है, लेकिन आज इस पाकिस्तान में सबसे ज्यादा मुश्किल मलाकंड डिवीजन के अवाम, सबसे ज्यादा मुसीबत में मलाकंड डिवीजन के अवाम, सबसे ज्यादा भी यकीनी मलाकंड डिवीजन में हाल यह है कि मलाकंड डिवीजन के लोगों ने अगर कश्मीर में इंडिया को शिकस्त दी है तो यही लोग हैं जिन्होंने मुल्क के हिफाजत के लिए रूस का भी मुकाबला किया, नेटो फौजों का मुकाबला किया। मेरे लोगों, आज मलाकंड डिवीजन के अजला के लोग जमा है। मैं उमर आए अजला को इस अजीमशान इज्तिमा के इनेकाद पर मुबारकबाद देता हूं। मैं यहां के ताजर बिरादरी जो यहां उनके नुमाइंदे मौजूद है उनको शाबाश देता हूं कि मलाकंड डिवीजन का एजेंडा क्या है। मलाकंड डिवीजन यही चाहता है कि वफाकी हुकूमत ने जो वादी किए थे वो वादी पूरा किया जाए। ये इलाका स्वात में वाली स्वात था, चतराल में मेतर चतराल था, दीर में एक नवाब था। इन तमाम इलाकों ने पाकिस्तान के साथ इल्हाक किया और पाकिस्तान ने 100 साल तक वादा किया था कि यह एक खसूसी इलाका होगा और उसके बाद भी वादा किया कि यहां टैक्सेस उस वक्त तक नहीं होंगे जब तक इस इलाके के लोगों को तरक्की ना दी जाए। लेकिन आज मैं पूछना चाहता हूं कि साबिक हुकूमत ने भी इस अवाम के साथ धोखा किया। कहां गया हो मोटरवे, मुझे तो कहीं नजर नहीं आता। कहां गया वो इकोनॉमिक जोन और सनती शहर यहां बसाना, मैंने तो एक ईन भी नहीं देखा। मेरे दोस्तों, ये वो इलाका है जहां सबसे ज्यादा लोग पाकिस्तान से बाहर जाते हैं और जर मुबादला कमाकर पाकिस्तान को बेचता है, लेकिन यह ओवरसीज पाकिस्तानियों के बच्चों के लिए, उनके खानदान के लिए कोई मराहत नहीं है, न तालीम का इंतजाम, न हिफाजत का। हत्ता कि इस मलाकंड डिवीजन में हमारा एक एयरपोर्ट था, स्वात में कांजू एयरपोर्ट, वो भी बंद किया गया। चकदरा के मुकाम पर एयरपोर्ट बनाने का वादा था, वो भी उन्होंने कायम नहीं किया। मेरे भाइयों, जो सर्वे हुआ था, मैं उसका ऐनी गवाह हूं कि ये मलाकंड डिवीजन और चतराल सबसे ज्यादा करीबी इलाका है। ताजिकिस्तान तक करीब तर रूट है, लेकिन हमारे मरकजी और सूबाई हुकूमतों ने उस रूट को कायम करने, उस पर काम करना खत्म किया और आज मलाकंड डिवीजन हर तरफ से मुहासरे में है। हाल यह है यहां बुनेर है जो खजानों का एक मरकज है, यूरेनियम, मार्बल के बड़े बड़े पहाड़ मुहमन में, बाजावड़ में, स्वात में, शांगला में। मेरे अपने मुशाहदे के मुताबिक इस मलाकंड डिवीजन में 2,00,000 मेगावाट बिजली पैदा करने की गुंजाइश है, लेकिन आज यहां अंधेरा है, आज यहां लोड शेडिंग है, आज यहां के लोगों को बिजली नहीं मिलती। और इस हुकूमत ने, पीडीएम की हुकूमत ने गुज़श्ता 15 महीनों में लोगों 72% बिजली की कीमत में इजाफा किया है।
हाल यह है कि बिजली तुरबेला खैबर पुख्तनख्वा में है, दरगई पावर स्टेशन मलाकंड डिवीजन में है, मलाकंड 3 का मंसूबा मलाकंड डिवीजन में है, कोह तो हाइडल पावर प्रोजेक्ट इस डिवीजन में है, लेकिन तमाम थर फिजिबिलिटी के बावजूद, अवेलेबिलिटी के बावजूद इस इलाके के लोगों को बिजली नहीं मिल रही है, रोजगार का कोई इंतजाम नहीं है। खुदा के बंदो, मुझे गुज़श्ता अरसे में बताएं कि एक कारखाना किसी ने यहां बनाया हो, क्या मलाकंड डिवीजन पाकिस्तान का हिस्सा नहीं है? इसलिए लोगों, जमात इस्लामी ने मलाकंड डिवीजन के लोगों को बेदार करने का फैसला किया है, और आज का यह जलसा सिर्फ मलाकंड डिवीजन का नहीं, मैं पाकिस्तान भर के लोगों को बेदार करना चाहता हूं। यह अवाम को बेदार करने का मेरा पहला जलसा है जो हमने मलाकंड डिवीजन से शुरू किया है। बेदारी अवाम और तहरीक बेदारी मिल्लत का आगाज आज से हम कर रहे हैं। लोगों, इन हुक्मरानों की मौजूदगी में पाकिस्तान का जुग्राफिया महफूज नहीं है, पाकिस्तान का कल्चर तहजीब महफूज नहीं है, पाकिस्तान और पाकिस्तानी कौम महफूज नहीं है। ये सब के सब वही लोग हैं जो करप्ट लोग हैं। पानामा लीक्स में इनके नाम, पंडोरा बक्स में इनके नाम, तोशाखाना लूटने वालों में इनका नाम, बैंकों को लूटने वालों में इनका नाम, नेब के दफ्तर में इनका नाम, पैसे को यहां जमा करके बाहर मुंतकिल करने वालों में इनका नाम। यही वो लोग है जो हराम के पैसे से, चोरी के पैसे से, लूटमार के पैसे से फिर सियासत भी करते हैं, फिर पुलिंग अमला खरीदता है, फिर इंतजामिया को अपनाता है, और हराम की दौलत की बुनियाद पर फिर कौमी असेंबली में पहुंच जाते हैं, फिर आपको लूटते हैं, फिर पैसा जमा करते हैं, और ये खेल उसी तरह जारी है। मैं इसलिए आज आपसे वादा लेना चाहता हूं कि हमारा तो ख्याल था कि इन चोरों का एहतसाब सुप्रीम कोर्ट और अदालत उज़्मा कर सकती है। मैं इसलिए पानामा लीक्स में अदालत में गया, 436 मुजरम थे, सिर्फ एक के बारे में, नवाज शरीफ के बारे में तो फैसला हुआ, लेकिन अदालत उज़्मा ने हमारा साथ नहीं दिया और हमारे केस को, हमारे फाइल को दराज में रखा। 5 साल बाद उनको याद आया कि हाँ, एक आदमी आया था, और अब अदालत उज़्मा ने हमसे पूछा है कि इतने अरसे इस पर काम क्यों नहीं हुआ। ये वो अदालतें हैं जिन्होंने चोर का एहतसाब नहीं किया, ये वो अदालतें हैं जिन्होंने गद्दारों का एहतसाब नहीं किया, ये वो अदालतें हैं जिन्होंने इस कौम को एक नहीं बार बार लूटा है, उसका एहतसाब नहीं किया। हमारा ख्याल था कि नेब इसका एहतसाब करेंगे, लेकिन नेब उसका साथ देता है जिसकी हुकूमत होती है, और उसका एहतसाब करते हैं जो अपोजिशन में होते हैं। नेब भी इनके एहतसाब करने में 100% नाकाम हो गई है। बस लोगों, अब मैं चाहता हूं कि आपकी तकदीर आपके हाथ में है, आपका मुस्तकबिल आपके हाथ में है। अगर आप चाहते हैं कि आपके बच्चों के लिए एक क्लीन पाकिस्तान, एक ग्रीन पाकिस्तान, एक करप्शन फ्री पाकिस्तान बना ले, तो फिर आओ मिलकर अपने वोट की ताकत के जरिए इन चोरों का, इन डाकुओं का, अमेरिका के यारों का, वर्ल्ड बैंक और IMF के उपादारों का एहतसाब करे, और आइंदा इलेक्शन इनके लिए यौमुल हिसाब बना ले। और यौमुल हिसाब का मतलब यही है कि इनकी सियासत को पोलिंग स्टेशन में दफन करे, ताकि इनके आइंदा नस्ल भी आइंदा इलेक्शन में हिस्सा ना ले। पतला तराजू इनकलाब रावलो तेरना दे पतियरो तराजू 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 तराजू
کش پگش سم لائے لکشن لفتا کلے دے او زاغا زاغا نور اللہ غا خاغلے دے